अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आज की हमारी कंप्लेन है एक सेमी ऑटोमेटिक वालपुल का वॉशिंग मशीन है, उसका स्पिन मोटर काम नहीं कर रहा है। तो फ़िलहाल आज हम लोग उसका मोटर चेंज करने जा रहे हैं। आज हम निकल रहे हैं अरवल से, इधर क्या बोलते हैं, मेहंदिया तरफ। मेहंदिया से आगे गाँव है टेरी के लिए। तो फ़िलहाल अब धीरे धीरे मौसम भी सही हो रहा है। आज का हमारा टूर मेहंदिया का है और वहीं पे कंप्लेन है हमारा। कुछ एक ब्रूडर है जो गैस से काम करता है कुछ हीटिंग के लिए, एक कंप्लेन उसका भी है। तो हम निकलते हैं साइट पे फ़िलहाल।